मूना खुश होकर घास चर रहा था। फिर एक शेर मूना को खाने आया, जिससे मूना भागने लगा और शेर उसका पीछा करने लगा। फिर मूना की माँ ने उसे देखा और मूना को बचाने के लिए दौड़ी और शेर के पास चली गई। फिर एक और शेर आ गया। मूना की माँ एक शेर को मार देती है। दूसरा शेर मूना की माँ को फेंक देता है। फिर भी मूना की माँ हार नहीं मानती, जमकर लड़ती है और उस शेर को भगा देती है। यह क्या, अब तक हमने इस माँ के लिए एक भी लायक नहीं दिया।